الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون صدق الله العظيم. یہ سورہ حجرات ہے اور اس کی آیت نمبر یہ 9 اور 10 ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا کہ اگر مسلمانوں کے دو گروہوں میں آپس میں لڑائی شروع ہو جائے، آپس میں اختلاف جنگ شروع ہو جائے، فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا تو باقی مسلمانوں کو حکم یہ ہے کہ تم ان کے درمیان صلح مصالحت کرا دو. فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى بس ان دونوں میں سے اگر ایک گروہ دوسرے پر زیادتی کر رہا ہو، فقاتل التي تبغي حتى تفيء الى امر الله تو تم جو عام لوگ ہو تمہیں یہ چاہیے کہ تم اس سے لڑو، اس جماعت سے، اس گروہ سے لڑو جو زیادتی کر رہی ہے یہاں تک کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی طرف لوٹ آئے، یعنی زیادتی کرنا ختم کر دیں. فَإِن فَاءَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ بس اگر وہ جماعت واپس لوٹ جائے، یعنی لڑائی ختم کر دے، تو دونوں کے درمیان انصاف کے ساتھ مصالحت کرا دو. وَأَقْسِطُوا اور پوری طرح تم عدل و انصاف سے کام لیا کرو. اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ بے شک اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ اِخْوَةٌ سوائے اس کے نہیں کہ مومن مسلمان سارے کے سارے آپس میں بھائی ہیں. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ لہذا اپنے بھائیوں کے درمیان مصالحت کرایا کرو، صلح کرایا کرو. وَاتَّقُوا اللَّهَ اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تاکہ تم پر رحم کیا جائے. یہ دو آیات ہیں سورہ حجرات کی آیت نمبر 9 اور 10 اور ان دو آیات کے اندر مسلمانوں کی اجتماعی زندگی، ملی زندگی کا بہت ہی اہم اصول اور ضابطہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا اور اس میں یہ بیان فرمایا کہ مسلمانوں کی اصل طاقت اور ان کے قوت کا جو سرچشمہ ہے وہ آپس میں اتحاد اور اتفاق ہے، آپس میں صلح اور آتشی ہے، آپس میں محبت اور الفت کے ساتھ رہنا، یہی اصل مسلمانوں کی طاقت اور قوت ہے. اور جب بھی مسلمان آپس میں اختلاف میں پڑیں گے، لڑائی جھگڑے میں پڑیں گے اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ قطع تعلق کریں گے تو مسلمانوں کی جو قوت ہے وہ پارا پارا ہو جائے گی اور اس میں مسلمانوں کا نقصان ہوگا. اور اگر مسلمانوں کے دو افراد میں یا دو خاندانوں میں، دو قبیلوں میں، دو گروہوں میں، دو پارٹیوں میں اگر اختلاف ہو جائے، آپس میں لڑائی ہو جائے، جنگ ہو جائے، تو اب جو عام لوگ ہیں، تیسرا طبقہ ہے، ان کا کیا کام ہے؟ تو وہ اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا کہ تمہارا کام یہ ہے کہ تم ان کے درمیان صلح کرا دیا کرو. چاہے دو آدمیوں کے درمیان آپس میں لڑائی ہو گئی ہے تو جو اس علاقے کا عام مسلمانوں کا معاشرہ ہے، مسلمانوں کی سوسائٹی ہے، مسلمانوں کا کام یہ ہے کہ جن دو آدمیوں میں آپس میں اختلاف ہو گیا ہے، لڑائی ہو گئی ہے، جھگڑا ہو گیا ہے، تو باقی مسلمانوں کا کام یہ ہے کہ ان کی صلح کرا دیں. اور آج ہمارے ہاں اس اصول پر بہت کم عمل ہوتا ہے. اگر دو آدمیوں میں آپس میں لڑائی ہو گئی ہے تو عام معاشرے کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ ان کی لڑائی کو اور بھڑکایا جائے، اس میں اضافہ کیا جائے تاکہ یہ آپس میں لڑتے رہیں. اور اگر دو خاندانوں میں ہو گئے، آپس میں اختلاف ہو گئے، لڑائی ہو گئی ہے، تو عام تیسرا خاندان یہ چاہتا ہے کہ چلو یہ آپس میں ہی لگے رہیں، ان کی لڑائی آپس میں بڑھتی رہے. تو یہ یعنی قرآن پاک کے اس بہت اہم اصول کو اس حالت میں نظر انداز کر دیا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا کہ اگر مسلمانوں کے دو گروہوں کا آپس میں اختلاف ہو جائے، لڑائی ہو جائے، تو باقی جو لوگ ہیں، حل و عقد لوگ ہیں یا معاشرے کے بڑے لوگ ہیں، ان کا کام یہ ہے کہ اصلحوا بینہما
कि तुम इन दोनों ग्रोहों के दरमियान मुसालहत करा दिया करो, सुलह करा दिया करो। और ये सुलह करा देना आम माशरे पर, मुसलमानों पर ये लाजिम है, वाजिब है कि इसकी कोशिश करें कि इन दोनों के दरमियान जो इख्तलाफ़ है, लड़ाई है, ये ख़त्म हो जाए, दूर हो जाए। और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इसको मुख्तलिफ जगह में बयान फरमाया है। सूरह निसा में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ला खैर फी कसीर मिन नजवाहुम इल्ला मन अमर बिसदक़तिन औ मारूफ़िन औ इस्लाहिन बैनन्नास, के आम लोग जो आपस में मशवरे करते हैं, सरगोशियाँ करते हैं, सर जोड़ के कोई मीटिंग करते हैं, उसमें अल्लाह फरमाते अक्सर खैर और भलाई नहीं होती। हाँ, अगर खैर और भलाई कहीं होती है तो वहाँ होती है कि जहाँ एक दूसरे को नेकी की बात कह रहे हों, सदक़े की तरगीब दे रहे हों, या मुसलमानों में अगर किसी जगह आपस में लड़ाई हो गई हो, इख्तलाफ़ हो रहा हो, तो उस इख्तलाफ़ लड़ाई को ख़त्म करने की जहाँ कोशिश हो रही हो, तो ऐसे लोगों की इस मीटिंग में, मशवरे में खैर और बरकत होती है। तो अगर दो आदमियों का आपस में इख्तलाफ़ हो तो अल्लाह ताला ने उसको भी जना फरमाया कि इसको भी हल करो। इस तरह घर में इख्तलाफ़ हो जाए, मियां बीवी में इख्तलाफ़ हो जाए, तो वहाँ भी अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया है सूरह निसा के अंदर कि अगर मियां बीवी में इख्तलाफ़ हो जाए और उनके बारे में ये अंदेशा हो कि आपस में इनके हालात दुरुस्त नहीं हो रहे, तो आम जो घर माशरे के ख़ानदान के बड़े लोग हैं उनको चाहिए कि दोनों में से एक एक बंदा मुकर्रर करें, कि वो दोनों में से दोनों ख़ानदानों का एक एक बंदा मुकर्रर करें और वो इनके दरमियान सुलह की कोशिश करें। और अल्लाह फरमाते हैं अगर वो सुलह का इरादा कर लेंगे तो अल्लाह ताला इनके दरमियान इख्तलाफ़ को ख़त्म फरमा देंगे। तो सुलह कराना आपस में इसका बहुत अल्लाह ताला ने अजर रखा है। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने भी अपनी ज़िंदगी में ये करके दिखा है। एक दफ़ा नमाज का वक्त करीब हो रहा था और हुज़ूर अलैहिस्सलाम को पता चला कि अहले कुबा, कुबा की बस्ती वालों का आपस में इख्तलाफ हो गया है और वो आपस में लड़ने लग गया, हत्ता एक दूसरे को के ऊपर पथराव शुरू कर दिया है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम अपने सहाबी को साथ लेकर गए और वहाँ जाके उनके इस्लाह की कोशिश की, झगड़ा ख़त्म करने की कोशिश की। और उसमें हत्ता के हुज़ूर अलैहिस्सलाम, इधर नमाज का वक्त हो गया, नमाज में देर हो रही है, लेकिन हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले उनके आपस के इख्तलाफ को ख़त्म किया है। और आपस का लड़ाई झगड़ा इतना ख़तरनाक है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम एक दफ़ा रमज़ान के महीने में बाहर तशरीफ़ लाए और आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझ पर ये लैलतुल कदर कब वाक़ होती है, कौन से दिन कौन सी रात में होती है, ये अल्लाह ताला ने मुझ पर मुनकशिफ़ फरमाया था, मुझे बताया था कि ये रात फलां, यानी रमज़ान की फलां रात जो होती है लैलतुल कदर की रात होती है, ये अल्लाह ताला ने मुझे बताया था। लेकिन जब मैं बाहर आया, देखा दो मुसलमान आपस में इख्तलाफ़ कर रहे हैं, आपस में झगड़ रहे हैं, तो उनके झगड़े की नहूसत की वजह से वो जो लैलतुल कदर की तायीन थी वो अल्लाह ताला ने ख़त्म कर दी, उठा ली। आपस का झगड़ा और लड़ाई इतना ख़तरनाक चीज़ है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आपस का इख्तलाफ और लड़ाई झगड़ा, फरमाया ये मूंढने वाला है। तो फरमाया कि मैं ये नहीं कहता कि बालों को मूंढने वाला है, फरमाया जिस तरह से उस तरह बालों को मूंढ देता है और आग सूखी लकड़ियों को जला के ख़त्म कर देती है, इसी तरह से आपस का इख्तलाफ, आपस की लड़ाई झगड़े ये नेकियों को मूंढ देते हैं, नेकियों को ख़त्म कर देते हैं। और एक मौके पर फरमाया कि क्या मैं तुम्हें बताऊं कि रोज़ों से भी ज़्यादा अफजल काम, नफली रोज़ों से ज़्यादा अफजल काम, नफली नमाज़ों से ज़्यादा अफजल काम और नफली सदक़ात से भी अफजल काम बताऊं? तो फरमाया कि वो यह है कि अलिस्ता हो बैनन्नास, जब लोगों में आपस में इख्तलाफ हो जाए, लड़ाई झगड़ा हो जाए, तो उनकी आपस में सुलह करा देना ये नफली रोज़ों से ज़्यादा बेहतर है, नफली सदक़ात खैरात करने से ज़्यादा बेहतर है। तो इसलिए हमें इसका अहतमाम अल्लाह ताला ने यहाँ फरमाया कि अगर आपस में मुसलमानों का इख्तलाफ़ हो जाए तो बाकी मुसलमानों का काम यह है कि उनको आपस में लड़ने के लिए छोड़ ना दें, इसलिए कि अल्लाह के नबी ये फरमाते हैं कि अल मुस्लिम व अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई है, ला यज़लिमुहु, ना तो वो खुद जुल्म करता है, वला युस्लिमुहु, और ना ही उसको बेयारो मददगार छोड़ देता है कि जाए जिस घाटी में गिरता है गिर के मरे, ऐसा भी नहीं करता। फरमाया इम बगत इहदा हुमा, अब दो ग्रोहों में आपस में लड़ाई हो रही है और तुम सुलह कुरान कराना चाहते हो, और एक ग्रोह जो है वो ऐसा है जो मुसलसल ज्यादती कर रहा है और ज्यादती में बढ़ रहा है, दूसरे पर जुल्म कर रहा है और सुलह करने, मुसालत कराने पर भी वो आमादा नहीं होता, तो अब तीसरा तबका ही उसका काम क्या है कि फिर इसको मजबूर करें कि ये सुलह करे, और अगर ये नहीं बाज आ रहा तो फिर उन मजलूम का साथ देकर इससे
इंतकाम लिया जाए ताकि ये अपने जुल्म और ज्यादती से बाज आ जाए। ये तीसरे तबके के जो लोग हैं, जो यानी थर्ड पर्सन है, उनका काम यह है कि फिर इसको मजबूर करें कि ये जुल्म और ज्यादती को छोड़ दें। इसलिए अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि उनसुर अखाका ज़ालिमन और मज़लूमन, कि तुम अपने भाई की मदद करो चाहे वो ज़ालिम हो चाहे मज़लूम हो। सहाबा ने अर्ज़ किया अल्लाह के रसूल, हमारा भाई मज़लूम हो फिर हम उसकी मदद करें ये तो हमें समझ में आता है, लेकिन हमारा भाई ज़ालिम हो और फिर भी हम उसकी मदद करें ये तो हमारी समझ में नहीं आता। हुज़ूर ने फरमाया कि ज़ालिम की मदद यह है कि तुम उसका हाथ पकड़ लो और उसको जुल्म से रोक दो, ये उसकी मदद है। इससे कि अगर वो अपने जुल्म पर बाकी रहा तो उसके जुल्म की वजह से फिर जो नुकसान होगा वो तुम्हारा नुकसान भी हो जाएगा। तो इसलिए हमें ये नहीं देखना कि ये हमारा भाई है, ये मेरे ख़ानदान का है, मेरे कबीले का है, मेरी ज़ुबान बोलता है, मेरे इलाके का है, लिहाजा हर हाल में मैंने इसका साथ ही देना है, ये नहीं देखना। हमने ये देखना है कि ज़ालिम कौन है, मज़लूम कौन है, जुल्म करने वाला कौन है और किस पर जुल्म हो रहा है। तो हमने मज़लूम का साथ देना है चाहे वो हमारा रिश्तेदार है या हमारा रिश्तेदार नहीं है। इसलिए हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने एक मौके पर, ज़माना जाहिलियत में ये होता था कि वो ये देखते थे कि बस मेरे ख़ानदान का है, ये मेरी ज़ुबान बोलता है, मेरे इलाके का, मेरे ख़ानदान का, लिहाजा ये ज़ालिम है फिर भी मैंने इसका साथ देना है। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया ला हिल्फ़ फ़िल इस्लाम, इस्लाम में ऐसी कोई सूरत नहीं है कि अगर तुम्हारा भाई ज़ालिम भी है तो फिर भी तुम उसका साथ देते रहो, तो ऐसे आदमी का इस्लाम में कोई हिस्सा नहीं है। तो यहाँ अल्लाह फरमाए इन बगत इहदाहुमा अलल उखरा, अगर एक जमात दूसरे पर ज्यादती कर रही फ़कातिल्लती तबगी, तो जो जमात ज्यादती कर रही है तुम उसके साथ क़िताल करो, हत्ता तफिया इला अम्रिल्लाह, यहाँ तक कि अल्लाह ताला के हुक्म की तरफ लौट आए। बस जब अल्लाह ताला के हुक्म की तरफ लौट आए यानी सुलह पर राज़ी हो जाए, फ़अस्लिहु बैनहुमा बिल अदल, तो अदल और इंसाफ के साथ उनके दरमियान सुलह करा दिया करो, व अक्सितु और अदल और इंसाफ से काम लिया करो, इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुक्सितीन, बेशक अल्लाह ताला इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। दस नंबर आयत में फरमाया कि बेशक मुसलमान सारे के सारे आपस में भाई, इन्नमल मुमिनून इख्वतुन, सारे मुसलमान आपस में भाई हैं, चाहे वो किसी इलाके के रहने वाला हो, किसी रंग का हो, किसी नस्ल का हो, किसी कौम और किसी भी कबीले का हो, सारे मुसलमान अल्लाह ताला फरमा रहे आपस में भाई भाई है। फ़अस्लिहु बैन अखवैकुम, लिहाजा अगर तुम्हारे भाइयों में आपस में लड़ाई हो जाए, झगड़ा हो जाए, तो फिर उनके दरमियान सुलह की कोशिश किया करो। या फरमा रहे सारे मुसलमान भाई है, तो हर मुसलमान को अपना खूनी रिश्ता, जिस तरह हम समझते हैं तो कलमे का रिश्ता सारे खूनी रिश्तों से ऊँचा रिश्ता है, तो इसलिए हमें इसका एहतमाम करना चाहिए। हमारे उस्ताद शेखुल इस्लाम मौलाना तक़ी साहब फरमाते हैं कि हम एक दफ़ा आज से 25-30 साल पहले चीन गए और वहाँ सख्त सर्दी थी, बर्फ़ पड़ी हुई थी, तो हमने दरमियान में एक ऐसे इलाके से गुजरना था जहाँ मुसलमान रहते थे, आगे भी हम मुसलमानों के पास जा रहे हैं, तो हम जहाँ से हमने गुजरना था वो सर बर्फ़ानी इलाका था और बर्फ़ पड़ी हुई थी। तो वहाँ के मुसलमान जो थे उन्होंने इससे पहले अपने इलाके के अलावा बाकी दुनिया में किसी मुसलमान को नहीं देखा हुआ था। तो कहते हैं उनको जब पता चला कि पाकिस्तान से मुसलमान आ रहे हैं, तो वो सख्त सर्दी में बर्फ़ानी हालत में वहाँ से निकले और रास्ते में खड़े को हमारा उन्होंने इस्तकबाल किया, ना हम उनकी ज़ुबान जानते थे ना वो हमारी ज़ुबान जानते थे, उन्होंने हमें देखकर इतना कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, और जब वो ये कह रहे थे तो उनकी आंखों से आंसू जारी हो रहे थे कि हमने ज़िंदगी में पहली दफ़ा अपने मुसलमान भाइयों को देखा है। तो बहरहाल ये इस्लाम का रिश्ता, मुस्लिम कलमे का रिश्ता बहुत ऊंचा रिश्ता है। इसलिए अल्लाह फरमा रहे हैं कि जब किसी भी मुसलमान की आपस में लड़ाई हो तो उनकी सुलह की ऐसे ही कोशिश करो जैसे अपने भाइयों में अगर इख्तलाफ हो जाए, लड़ाई हो जाए, तो सुलह की कोशिश करते हो। वत्तकुल्लाह, डरते रहो अल्लाह ताला से, लअल्लकुम तुरहमून, ताकि अल्लाह ताला तुम पर रहम करे। तो इसमें हमारी मिली ज़िंदगी, इज्तिमाई ज़िंदगी का ये उसूल बयान हुआ कि आपस के लड़ाई झगड़ों से हमेशा बचना चाहिए, और अगर लड़ाई झगड़ा हो जाए तो बाकी जो लोग हैं वो इनके दरमियान सुलह कराने की कोशिश करें। इसी में मुसलमानों की कुव्वत है, इसी में मुसलमानों की ताकत है। अल्लाह ताला मुझे आपको अमल करने की तौफीक दे।